की रसोई घरेलू नुस्खे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी तुलसी के पत्ते के फ़ायदे के बारे में। और तुलसी एक प्रकार की बहुत ही गुणकारी औषधि है और यह बहुत ही पवित्र पौधा माना जाता है, तो इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। अगर किसी को काफ़ी दिनों से बुखार है और वो बुखार उतर नहीं रहा है तो उसके लिए यह बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है। और अगर छाती में बलगम जमी है, कफ है और सर्दी खांसी से परेशान है तो इस काढ़े को पीने से आपकी सर्दी खांसी तो दूर होगी, साथ ही बुखार से भी राहत मिलेगी। तो आज मैं तुलसी के पत्ते का काढ़ा बनाना बताऊंगी कि इसको बनाना कैसे है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर तुलसी के पत्ते लिए हैं। तो तुलसी के पत्ते हमने इतने, आप 10-12 तुलसी के पत्ते ले लीजिए, ज़्यादा भी ले सकती हैं। और इसमें हम 5-6 काली मिर्च डालेंगे। तो चलिए मैं इसका काढ़ा बनाना शुरू करती हूँ। यहाँ पर मैंने 1 गिलास पानी डाल दिया है। अब मैं इस पानी को थोड़ा सा खौलने दूंगी। तो यहाँ पर पानी हमारा खौल चुका है। अब मैं इसमें तुलसी के पत्तों को डाल दूंगी और मैं इसमें कितनी इलायची काली मिर्च डालूंगी, यानी कि 8 काली मिर्च है। आप चाहे तो कम भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से हम खौलने देंगे। तो पानी हमारे अच्छे से खौल चुका है, देख सकते हैं आप। थोड़ा सा और हम इसे पका लेंगे। तो अब ये पानी अच्छे से पक चुका है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। तो अब मैं इस पानी को छान लूंगी। और इस पानी को आप दिन में 2-3 बार पी सकते हैं। तो बुखार तुरंत, कितना भी पुराना बुखार हो, तुरंत उतर जाएगा। आप मेरी इस होम रेमेडी को ज़रूर यूज़ करना और कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देख सकते हैं कितना अच्छा सा काढ़ा बनकर हमारा तैयार हो चुका है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।